आपका पहला सवाल है, आगरा के ताजमहल में कुल कितने प्रकार के पत्थरों का इस्तेमाल किया गया है? आपका ऑप्शन है ए 12 तरह के, बी 15 तरह के, सी 22 तरह के, डी 28 तरह के। आपका सही जवाब होगा डी 28 तरह के। आपका उत्तर होगा। आपका दूसरा सवाल है, किस देश में टीवी देखना एक जुर्म माना जाता है? आपका ऑप्शन है ए अमेरिका में, बी इजराइल में, सी उत्तर कोरिया में, डी दक्षिण अफ्रीका में। आपका सही जवाब होगा सी उत्तर कोरिया में। आपका उत्तर होगा। आपका तीसरा सवाल है, सबसे ज्यादा मिट्टी के घर किस देश में है? आपका ऑप्शन है ए भारत में, बी इंग्लैंड में, सी जापान में, डी नेपाल में। आपका सही जवाब होगा ए भारत में। आपका उत्तर होगा। आपका चौथा सवाल है, काले रंग के सिलेंडर में कौन सी गैस भरी होती है? आपका ऑप्शन है ए ऑक्सीजन गैस, बी हीलियम गैस, सी नाइट्रोजन गैस, डी हाइड्रोजन गैस। आपका सही जवाब होगा सी नाइट्रोजन गैस। आपका उत्तर होगा। आपका पांचवा सवाल है, विश्व की सबसे बड़ी बैटरी किस कंपनी ने बनवाई है? आपका ऑप्शन है ए ड्यूक कंपनी, बी टाटा कंपनी, सी टेस्ला कंपनी, डी महिंद्रा कंपनी। आपका सही जवाब होगा सी टेस्ला कंपनी। आपका उत्तर होगा। रोजाना ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिए। आपका छठवां सवाल है, मनुष्य के दिमाग का वजन कितना होता है? आपका ऑप्शन है ए 1350 ग्राम, बी 1532 ग्राम, सी 1854 ग्राम, डी 1870 ग्राम। आपका सही जवाब होगा ए 1350 ग्राम। आपका उत्तर होगा। आपका सातवां सवाल है, दुनिया का एकमात्र ऐसा कौन सा जानवर है जो कभी भी कूद नहीं सकता है? आपका ऑप्शन है ए बंदर, बी लोमड़ी, सी हाथी, डी हिरन। आपका सही जवाब होगा सी हाथी। आपका उत्तर होगा। आपका आठवां सवाल है, पेड़ पर लगने वाला दुनिया का सबसे बड़ा फल कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए अंगूर, बी पपीता, सी अनानास, डी कटहल। आपका सही जवाब होगा डी कटहल। आपका उत्तर होगा। आपका नौवां सवाल है, भारत में चंदन की लकड़ी के लिए कौन सा राज्य प्रसिद्ध है? आपका ऑप्शन है ए बिहार, बी केरल, सी गुजरात, डी कर्नाटक। आपका सही जवाब होगा डी कर्नाटक। आपका उत्तर होगा। आपका 10वां सवाल है, किस पेड़ को काटने पर बच्चे के रोने की आवाज आती है? आपका ऑप्शन है ए पीपल को, बी बरगद को, सी मेढक को, डी नागफनी को। आपका सही जवाब होगा सी मेढक को। आपका उत्तर होगा। अब यह सवाल आपके लिए है, इसका जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आपका सवाल है, भारत में कुल कितने जिले हैं?
आपका ऑप्शन है ए 552 जिले, बी 628 जिले, सी 726 जिले, डी 832 जिले। आपका सही जवाब क्या होगा? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल को सभी लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिए। धन्यवाद।